हम बनाएंगे सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और आपको ये वेट लॉस करने का भी बहुत मदद करेगा। ये जो चाय है ना, आप एक बार बना के पी लो, फिर देखना रात को पी के सो जाओ, सवेरे उठ के ना आपको कितना रिलैक्स और फील होगा और कितना अच्छा लगेगा ये पीने से। तो ये बनाना बहुत ही इजी है। देखिए मैंने एक लिया है फ्राई पैन और उसमें मैंने चढ़ाया है पानी। आपको थोड़ा ज़्यादा बना के रखना है तो आप ज़्यादा पानी भी डाल सकते हैं। तो मैं 1 कप बना रही हूँ तो मैंने 1 कप पानी लिया है और इसमें डालेंगे हम अदरक को कूट के। ये देखिए अदरक हो गया है। अभी मैंने मोटी इलायची और 2 मैंने लिया है लौंग और दालचीनी, 3-4 काली मिर्च, ये सब मैंने ऐसे साबुत इसमें डाल दिया है। ये जो चाय है सचमुच आपको कितना अच्छा ये मदद करेगा। अंदर जो भी इन्फेक्शन है या फिर आपको जुकाम हो रहा है तो ये चाय बना के खुद भी पिए और बच्चे को भी दिए। और इसमें मैंने थोड़ा सा सौंफ डाला है और थोड़ा अजवाइन, और इसको हम अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए इस तरह इसको अच्छे से इसको आपने उबालना है। इसको उबालने के बाद ऊपर से डालेंगे मिंट हमारे पेट के लिए भी बहुत ही अच्छा है, और अजवाइन और ये जो सौंफ और ये जो हमने अदरक डाला है ये सब हमारे पेट के लिए, छाती के, गले के लिए और जुकाम के लिए ये बहुत अच्छा काम करता है। सही में आप एवरीडे बना के पियो और बच्चे को भी दे दो सर्दी के टाइम में, तो ये बहुत ही अच्छा आपके लिए फ़ायदा करेगा। तो अभी ये सबको हम अच्छे से उबालने के बाद ऊपर से थोड़ा सा हम चाय पत्ती डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे और इसको भी हम थोड़ा पकाएंगे। ये देखिए 2-3 मिनट अच्छे से ये उबल गया है। अभी हम गैस को ऑफ कर देंगे। अभी हम इसको गैस से निकाल के हम एक चाय के हम कप में इसको छान लेंगे। ये देखिए ये जो टी बोलो आप या फिर ये आप काढ़ा बोलो, ये दवाई है ना, इतना अच्छा है। आप इसमें थोड़ा सा हनी मिक्स कर लो और या फिर आप गुड़ डाल लो, आपकी मर्जी है। अगर ऐसे पीना है तो आप ऐसे भी आप पी सकते हैं। और इसमें आप हाफ नींबू निचोड़ के आप डाल सकते हैं, और थोड़ा सा मैंने तो अभी हनी डाल रही हूँ, तो आपकी मर्जी है, आपके पास हनी हो, गुड़ हो, जो भी हो आप डाल सकते हैं। गुड़ भी बहुत अच्छा है आपके लिए और हनी भी बहुत अच्छा है। तो ये सबको मिक्स करके आप रात को सोने से पहले पी के सो जाए और बस उसके बाद पानी मत पिए, तो ये बहुत ही आपको फ़ायदा करेगा। तो आप भी इस तरह बनाएं तो मेरे रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।